हेलो एवरीवन एंड विश यू अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस टू ऑल ऑफ़ यू। आज मैं यहाँ पे आई हूँ। क्रिसमस तो है ही है, सब सेलिब्रेट कर रहे होंगे, पूरा वर्ल्ड सेलिब्रेट कर रहा होगा। लेकिन आज मैं एक छोटे हमारे चुनमुन हमारे नन्हे मुन्ने इन्फेंट्स के लिए जो हम काफ़ी नेगलेक्ट कर जाते हैं, और ऐसे मौके पे कभी फेस्टिविटी होती है, कुछ ओकेज़न होता है, वहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को हम कभी ये सीधी सी एक बहुत ही सच्ची बात है इग्नोर कर जाते हैं किसी छोटी छोटी बातों के पीछे। उनमें से एक बात है हिकअप्स, जिसे हम हिंदी में हिचकी कहते हैं। हिचकी जैसे बड़ों को हमें भी हिचकी होती है, वैसे छोटे बच्चों में भी ये नॉर्मल है, उन्हें भी हिचकी होती है। जस्ट बिकॉज छोटे बच्चे हैं, अभी वो बोल नहीं सकते, वो कोमल है, सॉफ्ट है। कभी कभी हम नेगलेक्ट कर जाते हैं या उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते या फिर कुछ ऐसी चीज़ करते हैं जो कि उसके अगेंस्ट हो जाता है। सो यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी छोटी छोटी बातें बताऊंगी। सो विश यू अ वेरी हैप्पी मदरहुड टू ऑल द न्यू मदर्स। यस, मुझे पता है आपको आफ्टर डिलीवरी ब्लूज़ होते हैं। कई बार आप लोग न्यू मदर्स हैं, आप लोग को काफ़ी कुछ अभी पता नहीं है, मुश्किल होता है, मुझे भी हुआ था। तो यहाँ पर एक कॉमन छोटी सी प्रॉब्लम मैं लेके आपके सामने आई हूँ। वी शुड नॉट से इट प्रॉब्लम, इट इज़ जस्ट ए नॉर्मल थिंग्स। हिचकी तो कभी भी बच्चों को हिचकी आए, सबसे पहला है, मैंने आपको एक वीडियो में शायद ग्राइप वाटर के बारे में कहा था। बच्चों को ग्राइप वाटर में थोड़ा सा पानी डाइल्यूट करके, पतला करके ग्राइप वाटर पिलाएं। बिकॉज ग्राइप वाटर एक बहुत ही इनोसेंट चीज़ है, वो सौंफ, नींबू और अदरक से बनाया जाता है। सो जब भी हिचकी हो तो ग्राइप वाटर इज़ द बेस्ट ऑप्शन। वो बस डाइल्यूटेड होना चाहिए, पतला होना चाहिए, उसे पिलाएं, ज़रूर हिचकी कम हो जाएगी। अगर फिर भी कम नहीं हो पा रही है हिचकी और बच्चा बहुत छोटा है, बेबी बहुत छोटा है, तो यू कैन यूज़ अ पेसिफायर। पेसिफायर क्या है? पेसिफायर इज़ अ रबर or plastic or silicone nipple substitute given to an infant to suckle upon between feeding to quiet its distress by satisfying to need to suck when it does not need to eat. It is a type of mouth shield. It is normally आप कह सकते हैं निपल को ग्राइप वाटर में डिप करके आप उसे सक करा सकते हैं, हिचकी बिल्कुल दूर हो जाएगी। सेकेंड है, ध्यान किसी दूसरी तरफ लगाएं। कभी कभी होता क्या है कि नर्वस सिस्टम कॉन्ट्रैक्ट होने से हिचकी आने लगती है। बच्चे कहीं एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, कहीं काफ़ी क्योस मचा हुआ है या शोरगुल है या सो नहीं पा रहे, उसमें बच्चों को हिचकी हो जाती है। तो उस तरफ उनका ध्यान कहीं और लगाएं, गोद में उठा लें उसे, कुछ सही चीज़ दिखाएं, कुछ कार्टून दिखाएं, कुछ कलरफुल चीज़ें दिखाएं, हंसाएं, खिलखिलाएं उसके सामने, हिचकी दूर हो जाएगी। थर्ड है, अगर आपके छोटे साहब जो हैं, छोटी साहिबा जो हैं, वो अगर कुछ सॉलिड खा सकती हैं तो उसे आप चीनी भी दाने दाने करके चीनी भी उसके मुंह में डाल सकते हैं, इससे भी हिचकी दूर हो जाती है। और एक चीज़, माय डियर न्यू मदर्स, इट स्पेशली फॉर यू, बच्चे को कंटिन्यूअस दूध ना पिलाएं। कभी कभी होता क्या है, कंटिन्यूअस दूध पिलाने से वो हवा भी अपने अंदर खींच लेते हैं और उससे भी हिचकी, हिकअप्स प्रोड्यूस होता है, आ जाता है। तो बच्चे को दूध कंटिन्यूअस ना पिला के उसे थोड़ा थोड़ा करके, एक एक सेकंड का गैप करके उसे दूध पिलाएं। हो गई ना आपकी मुश्किल आसान। सो मैं जानती हूँ मुश्किल होता है, छोटे बच्चे हैं, बट सीखना तो है ना। अभी क्या है कि न्यूक्लियर फैमिलीज़ हो गई है, कभी कभी होता है घर पे मदर इन लॉ बुजुर्ग नहीं होते हैं, कई जगह पे होते भी हैं, लेकिन समटाइम्स इट हैपन्स कि आपको अकेले ही बच्चों को संभालना पड़ता है। छोटे इन्फेंट हमारे खिलते हुए फूल, तो क्यों ना इन छोटी छोटी बातों पे आप ध्यान दें। हिचकी, दैट इज़ वन ऑफ देम। सो मिलते हो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ, टेक केयर ऑफ़ योर इन्फेंट। आपके साहबजादे, आपके साया, आपके प्रिंस, आपके प्रिंसेस का ख्याल रखें अच्छी तरह से, और अपने आसपास का क्लीन रखें, मस्त रहे, खुश रहे, खुशियाँ बांटते रहें। सी यू, बाय बाय।